खांसी जुकाम होने पर घर में बच्चों से दूरी बनाएं। डॉक्टर संजय बहादुरगढ़, गांव भापड़ौदा के काठन वाले मंदिर परिसर में रविवार को डॉक्टर संजय मल्टीस्पेशलिटी अस्पताल की ओर से निःशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर लगाया गया। इसमें अस्पताल निदेशक व हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर संजय सिंह, डॉक्टर पूनम, डॉक्टर अविनाश शुक्ला, डॉक्टर साहिल, डॉक्टर हिमांशी ने ग्रामीणों की जांच की और बीमारियों से बचाव व स्वस्थ जीवन शैली के लिए परामर्श दिया। डॉक्टरों ने प्रदूषण से बचाव को लेकर भी जागरूक किया। शिविर में काफी बच्चे, युवा, महिलाएं व बुजुर्ग पहुंचे। ज्यादातर खांसी, जुकाम, बुखार, गला खराब से ग्रस्त मिले। कुछ व्यक्ति जोड़ों में दर्द से भी ग्रस्त मिले। शिविर में 448 लोगों की जांच हुई। इसमें हीमोग्लोबिन, शुगर, बीपी जांच की गई।